पहले भी दुख दर्द कई थे, पर सब कुछ व्यापार नहीं था। संबंधों में अपनापन था, रिश्तों का बाजार नहीं था। खुशबू बटती थी रिश्तों में, पड़ते थे सावन में झूले। अब कागज के फूल सजाकर उन मीठे गीतों को भूले। और तुलसी की चौपाई जलती जब फिल्मी धुन के ईंधन में, तब आंधी चलती चिंतन में। और प्रश्न उठता है मन में, क्या सचमुच आजाद हो?